हिकअप्स यानी हिचकी। हिचकी जो है वो आपके जिस्म के अंदर जब प्रोड्यूस होती है तो होता ये है कि जो आपका पेट है और आपका सीना है इसको डिवाइड कर रहा होता है एक मसल। जब वो जोर से कॉन्ट्रैक्ट करता है तो अंदर जो है वो प्रेशर बिल्ट होता है, और जब उस प्रेशर से हवा निकलती है तो आपके जो गले के आगे दो गार्ड्स होते हैं वो एक साउंड प्रोड्यूस करते हैं जिसकी वजह से हिचकी होती है। अब आम तौर पे जब हिचकी होती है तो ये एक बड़ा नॉर्मल सा प्रोसीजर है और इससे आपको घबराना नहीं चाहिए। लेकिन अगर 48 आवर्स हो गए हैं और आपकी हिचकी नहीं बंद हो रही तो इसका ये मतलब हो सकता है कि पीछे कोई मेडिकल कंडीशन है जिसकी वजह से हिचकी बंद नहीं हो रही। तो फिर आपको लाजमी अपने किसी डॉक्टर से रुजू करना चाहिए और मालूम करना चाहिए कि ये किस वजह से जो है वो हिचकी बंद नहीं हो रही।